पैंथर अलार्म वाली चिड़िया को घड़ी में बंद करके जैसे ही सोने जाता, चिड़िया आरी से घड़ी में छेद कर देता और बाहर निकलकर बैंड बाजा बारात लेकर वापस आता। ये जैसे ही दरवाजा खोलता, गोरे गोरे गाल तेरी छाप रे। पैंथर गुस्से से लाल पीला होकर इसे घड़ी में पैक करता और नदी में फेंक कर वापस आ जाता। लेकिन जैसे ही सोने जाता तो इसे चिड़िया की याद आने लगता। नदी के पास जाकर उसे चारों तरफ ढूंढता, पर चिड़िया कहीं नहीं मिलता तो ये नदी में डुबकी लगा देता। फिर उदास होकर वापस घर लौटता। बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। तो देखता चिड़िया इसे घर में मिलता। फिर दोनों मजे से सो जाता। तभी अलार्म बजता। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना।